हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस कर रहे हैं इंपल्स एंड इंपल्सिव फोर्स। क्लास 11 फिजिक्स, चैप्टर इज लॉज ऑफ मोशन, टॉपिक इज इंपल्स एंड इंपल्सिव फोर्स। राइट, पहले इंपल्स देखते हैं। इंपल्स क्या होता है? इंपल्स ऑफ ए फोर्स is measure of total effect of the force। किसी भी बॉडी पर जो फोर्स लगता है उस फोर्स का टोटल इफेक्ट इज नॉन एज इंपल्स। नाउ व्हाट इज इंपल्सिव फोर्स? A force, very large in magnitude, which acts on the body for a small interval of time, is known as impulsive force। एक ऐसा large force, वो किसी body पर very small time interval के लिए apply होता है, तो that is known as impulsive force। Now this impulse is given by Impulse is given by the product of force and short interval of time। So this is impulse। Now impulse can be written as this impulse can be written as integration of this force vector dot dt, and these are the limits from t1 to t2, and this impulse is denoted by j, therefore j vector is equal to this integration of f vector dot dt। Now this impulse is vector quantity and its direction is same as that of force। Impulse vector quantity or impulse ki direction always same as that of force। Now the SI unit is impulse ki SI unit, this is force here and this is time। Force ki unit newton aur time ki unit hamari second, therefore SI unit of impulse is newton second। Now the force acting on the body when it is impulsive, this force is not constant in magnitude। If we draw a graph between the time and the force, and this force is time dependent force, means force ki value time ke sath sath change hoti hai। Suppose this is the variation of force v time। Here suppose time t1 and here this time t2, and this is the area under this graph। Now from equation 1 it is clear that the area under this FT graph is equal to impulse। इस फोर्स टाइम ग्राफ के अंदर जो एरिया आता है दैट इज ऑलवेज इक्वल टू इंपल्स। नाउ दिस कैन बी रिटन एज, यदि हम इसका एवरेज लें, दिस इज एवरेज वैल्यू ऑफ फोर्स हियर, देन इंपल्स कैन बी रिटन एज
दिस इंपल्स, यदि एवरेज फोर्स लेते हैं तो दिस इंपल्स इज इक्वल टू, ये आपका यहाँ पर दिस इज एफ वेक्टर इंटू डी टी, और एफ को हमने लिया एफ एवरेज इंटू डी टी, राइट। एफ एवरेज लिमिट्स आर फ्रॉम टी वन टू टी टू, हेयर ऑल्सो लिमिट्स आर टी वन टू टी टू, बट दिस एवरेज फोर्स कैन बी टेक आउट क्योंकि दिस इज कॉन्स्टेंट नाउ, एफ एवरेज इज कॉन्स्टेंट नाउ, तो दिस इज डी टी हेयर एंड लिमिट्स आर फ्रॉम टी वन टू टी टू एंड देयर फोर दिस इज एफ एवरेज इंटू डेल्टा टी, एफ एवरेज इंटू डेल्टा टी, तो दिस इज इम्पल्स। इस तरह से हम इम्पल्स को लिख सकते हैं। नाउ इम्पल्स मोमेंटम थ्योरम, इम्पल्स मोमेंटम थ्योरम according to Newton's second law of motion, we know that this F is equal to dP upon dt. Newton's second law हमने किया था, the rate of change of momentum, linear momentum of the body is directly proportional to force applied. तो हम लिख सकते हैं F proportional to, और F is equal to dP upon dt, क्योंकि proportional sign remove करने पर constant, and this constant in all system of units is 1. Therefore, F is equal to dP upon dt. Now, this can be written as F into dT. F into dT is equal to, this is dP. Now, taking integration of both sides, so this is F dT. F dT is equal to, this is integration of dP, and limits are from P1 to P2, and here time T1 to T2, right? And this is impulse, and this is momentum. Integration of dP is P, and limits are here, this P1 to P2, therefore this is P2 minus P1, or this is equal to change in momentum. Therefore, क्या लिख सकते हैं, दिस इंपल्स इज इक्वल टू, चेंज इन मोमेंटम एंड दिस इज नोन एज इंपल्स मोमेंटम थ्योरम, इंपल्स मोमेंटम थ्योरम According to this impulse momentum theorem, the impulse is equal to change in momentum. क्या किया हमने, according to Newton's second law of motion, F is equal to dP upon dt. Now cross multiply this F into dt is equal to dP on taking integration of both sides. So this is integration of dP is P. Now limits are P2 minus P1 and this is change in momentum. This is change in momentum. Therefore, this impulse is equal to change in momentum, and this is known as impulse momentum theorem. Now, numerical based on it. Numerical is, a body of mass m is falling freely. Here, u is equal to zero, and it is dropped from the height of x above the ground. ग्राउंड से एच हाइट ऊपर से इस बॉडी को हमने ड्रॉप किया, बॉडी का मास एम, देन फाइंड चेंज इन मोमेंटम ऑफ द बॉडी जस्ट बिफोर स्ट्राइकिंग विद ग्राउंड ग्राउंड से जस्ट स्ट्राइक होने से पहले इसका हमें चेंज इन मोमेंटम कैलकुलेट करना है। एंड नंबर टू फाइंड एवरेज फोर्स
एवरेज फोर्स ऑन इट, जो बॉडी पर फोर्स लगता है एवरेज फोर्स वो हमें फाइंड करना है, राइट। एक बॉडी को हमने ड्रॉप किया, बॉडी का मास एम, ड्रॉप करने का मतलब यू इज इक्वल टू जीरो एंड दिस इज एयर हाइट अबव द ग्राउंड। तो क्या करना है, फाइंड द चेंज इन मोमेंटम जस्ट बिफोर स्ट्राइकिंग द ग्राउंड, राइट। नाउ दिस पॉइंट इज ए हियर एंड दिस इज सपोज हियर बी। नाउ व्हेन दिस बॉडी स्ट्राइक विद द ग्राउंड एट दैट टाइम द वेलोसिटी कैन बी कैलकुलेटेड। जब ये हमारी बॉडी यहां से ड्रॉप करने के बाद ग्राउंड पर स्ट्राइक करती है तो सपोज वेलोसिटी वी, नाउ इस वी को हमें कैलकुलेट करना है। तो फ्रॉम थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन दिस वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इज इक्वल टू 2vh। फ्रॉम थर्ड इक्वेशन वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इज इक्वल टू 2vh और दिस वी इज इक्वल टू, बिकॉज यू इज जीरो देयरफॉर दिस वी इज इक्वल टू 2vh, राइट, रूट 2vh। नाउ वी नो दैट मोमेंटम, चेंज इन मोमेंटम हमें चाहिए, चेंज इन मोमेंटम चाहिए हमें। तो क्या होता है, डेल्टा पी इज इक्वल टू मास इनटू फाइनल वेलोसिटी माइनस इनिशियल वेलोसिटी। चेंज इन मोमेंटम इज फाइनल वेलोसिटी माइनस इनिशियल वेलोसिटी, देयरफॉर दिस एम इनटू फाइनल वेलोसिटी इज दिस, फाइनल इज दिस, तो देयरफॉर दिस इज रूट टू जी एच और इनिशियल इज जीरो, देयरफॉर दिस डेल्टा पी चेंज इन मोमेंटम इज ऑलमोस्ट एम इंटू रूट टू जी एच, एम इंटू रूट टू जी एच। तो दिस इज द चेंज इन मोमेंटम ऑफ द बॉडी जस्ट बिफोर स्ट्राइकिंग विद द ग्राउंड। नाउ हमें एवरेज फोर्स चाहिए, अगेन वी नो दैट दिस एफ एवरेज इज इक्वल टू क्या होता है, एफ एवरेज इज इक्वल टू दिस डीपी अपॉन डीटी होता है, राइट। एफ एवरेज ये लिख सकते हैं, तो दिस इज डेल्टा पी लिख सकते हैं, डेल्टा पी अपॉन डेल्टा टी, राइट। दिस इज मैग्नीट्यूड ऑफ चेंज इन मोमेंटम। हमें टाइम चाहिए तो फ्रॉम, पहले हम टाइम निकालते हैं, दिस इज एयर नंबर वन एंड दिस इज एयर इक्वेशन नंबर टू, पहले टाइम कैलकुलेट करते हैं, टाइम टेकन बाय द बॉडी टू रीच फ्रॉम पॉइंट ए टू बी। तो दिस इज बाय यूजिंग व्हाट, सेकंड इक्वेशन, दिस इज यू टी प्लस हाफ जी टी स्क्वायर, बिकॉज यू इज जीरो यस इनिशियल, तो दिस इज 2h अपॉन जी रूट ऑफ दिस पी, ठीक है। नाउ एवरेज फोर्स चाहिए, एवरेज फोर्स का मैग्नीट्यूड यदि मैं लिखता हूं, देन दिस इज डेल्टा पी चेंज इन मोमेंटम इज दिस एम इनटू रूट 2gh अपॉन टाइम मिरर फ्रॉम हियर टू हियर इज दिस, तो दिस इज रूट 2h अपॉन जी, एंड ऑन सॉल्विंग दिस इज एम जी, ऑन सॉल्विंग दिस इज एम जी, देयरफॉर एफ एवरेज मैग्नीट्यूड इज एम जी एंड डायरेक्शन इज डाउनवर्ड। क्या डायरेक्शन होगी, डायरेक्शन ऑफ दिस एवरेज फोर्स इज डाउनवर्ड, ठीक है। तो ये हमने इस तरह से एफ एवरेज इज इक्वल टू न्यूटन सेकंड लॉ से हमने कैलकुलेट किया। वैसे तो आप भी जानते हैं, व्हेनेवर बॉडी इज ड्रॉप फ्रीली देन फोर्स एक्टिंग बाय अर्थ ऑन द बॉडी इज ऑलवेज इक्वल टू वेट ऑफ द बॉडी। जब किसी भी बॉडी को हम फ्रीली ड्रॉप करते हैं तो उस बॉडी पर अर्थ के कारण जो वेट लगता है, अर्थ के कारण जो फोर्स लगता है, दैट इज इक्वल टू वेट ऑफ द बॉडी। तो वही हमारा रिजल्ट यहाँ पर भी आता है, एवरेज फोर्स ऑन दिस बॉडी बाय द अर्थ इज दिस एफ एवरेज इज इक्वल टू एम जी इन वर्टिकल डाउनवर्ड डायरेक्शन, ठीक है। तो आज के लिए केवल इतना ही, थैंक यू।